क्या तुम मेरे चिंटू बंदर हो? नहीं, मैं तो डॉगी हूँ। क्या तुम मेरे चिंटू बंदर हो? नहीं, मैं गौ माता हूँ। क्या तुम मेरे चिंटू बंदर हो? हाँ दीदी। अरे चिंटू बंदर तुम क्या कर रहे हो? चलो जल्दी से घर चलो। क्या तुम मेरी गौ माता हो? नहीं, मैं डॉगी हूँ। क्या तुम मेरी गौ माता हो? हाँ बाबा जी। अरे गौ माता जल्दी से आश्रम चलो। दोस्तों मैं एक डॉगी हूँ, लेकिन कोई मुझे प्यार नहीं करता। अगर आप चाहते हैं कि मुझे भी एक अच्छा घर मिल जाए तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें।